वाओ, देखो बच्चा, आज तुम्हारे के लिए मैंने गाड़ी खरीद लेने के आया हूँ। दुकानदार बाबू ने पूरा अच्छा अच्छा खूबसूरत सा गाड़ी लेकर बैठ रहा है। दुकानदार बाबू से सब कुछ गाड़ी खरीद लूँगा मैंने तुम्हारे के लिए। बड़ा सा डंपर भी खरीद लूँगा। यहाँ पे छोटा सा ट्रैक्टर है, ऑयल टैंकर, गरुड़ का गाड़ी है, छोटी सा एलिफेंट का गाड़ी है, छोटे छोटे स्कूटी है, रेसिंग कार है। यहाँ पर खूबसूरत सा बड़ा सा एक ट्रेन है, छोटी एक पुतला है। सब कुछ आज तुम्हारे के लिए खरीद लूँगा। देखते हो कौन सा गाड़ी का, कौन सा डंपर का, कौन सा ट्रेन का दाम कितना लेता है दुकानदार बाबू ने। पहले दुकानदार बाबू से पूछती हूँ। दुकानदार बाबू से पहले ये स्कूटी का दाम पूछती हूँ। दुकानदार बाबू, इसका दाम कितना है? 5 रुपया। दुकानदार बाबू ने इस छोटी से खूबसूरत स्कूटी का 5 रुपया बताया। देखती हूँ इसको पहले चला कर देखती हूँ कैसा लगता है। वाओ, कितना खूबसूरत लग रहा है चलाने पर। इसको मैंने 5 रुपये से दुकानदार बाबू से खरीद लेता हूँ। और भी आज खरीद लूँगा। देखती हूँ कौन सा गाड़ी अच्छा लगता है, उसे आज तुम्हारे के लिए खरीद लूँगा। ओ वाओ, यहाँ पर छोटी सा बॉस लिखा है। यहाँ पर एक स्कूटी है, छोटी सा स्कूटी। इसको दाम कितना लेता है दुकानदार बाबू से पूछती हूँ। दुकानदार बाबू, इसका दाम कितना है? 5 रुपया। दुकानदार बाबू ने छोटी सा खूबसूरत एक स्कूटर का दाम 5 रुपया बताया। देखती हूँ इसको चलाकर देखती हूँ कैसा लगता है। वाह, चलाने पर बहुत खूबसूरत लग रहा है। इसको 5 रुपया से दुकानदार बाबू से खरीद लेता हूँ। और भी खरीद लूँगा। अभी एक बड़ा सा डंपर खरीद लूँगा। डंपर कहाँ है? ओ, यह है। ओह, ये डंपर बहुत अच्छा लग रहा है। बड़ा एक डंपर है, लाल रंग की। देखती हूँ दुकानदार बाबू से पहले पूछती हूँ इसका दाम कितना है। दुकानदार बाबू, इसका दाम कितना है? 5 रुपया। इतना बड़ा डंपर दुकानदार बाबू ने इसका दाम 5 रुपया बताया। इसको चलाकर देखती हूँ कैसा लगता है। वाओ, चलाने पर बहुत खूबसूरत लग रहा है। 5 रुपये से इसको दुकानदार बाबू से तुम्हारे के लिए खरीद लेता हूँ। और भी खरीद लूँगा। देखते हो कौन सा गाड़ी अच्छा लगता है, उसको मैंने खरीद लूँगा तुम्हारे के लिए। वो छोटा सा डंपर देना। ये छोटा सा डंपर लेता हो, खूबसूरत एक छोटा सा डंपर है। देखती हूँ दुकानदार बाबू ने इसका दाम कितना लेता है। दुकानदार बाबू से पूछती हूँ पहले। दुकानदार बाबू, ये छोटी से खूबसूरत डंपर का कितना दाम है? 5 रुपया। दुकानदार बाबू ने खूबसूरत एक छोटा डंपर का दाम 5 रुपया बताया। इसको देखती हूँ, चला कर देखती हूँ कैसा लगता है। वाह, चलाने पर और भी खूबसूरत लगता है ये छोटी सा डंपर। इसको मैंने 5 रुपये से तुम्हारे के लिए खरीद लेता हूँ। देखते रहो बच्चों, और भी खरीद लूँगा आज तुम्हारे के लिए। अभी मैंने एक रेसिंग कार खरीद लूँगा। रेसिंग कार कहाँ है? देखती हूँ। रेसिंग कार, ये वाला रेसिंग कार देना। ओह वाओ वाओ, कितना खूबसूरत है ये रेसिंग कार। देखने में छोटा सा मगर बहुत अच्छा खूबसूरत। इसका मैंने दुकानदार बाबू से पूछती हूँ इसका दाम कितना है। दुकानदार बाबू, इसका दाम कितना है? 5 रुपया। दुकानदार बाबू ने ये छोटी से खूबसूरत से एक रेसिंग कार का दाम 5 रुपया बताया। इसको मैंने 5 रुपया से तुम्हारे के लिए खरीद लूँगा। कितना अच्छा है, अच्छा लग रहा है। इसे मैंने 5 रुपया से खरीद लेता हूँ। और अभी मैंने एक छोटा सा लाल रंग की ट्रैक्टर खरीद लूँगा। देखती हूँ ट्रैक्टर कहाँ है। और वह है, वह ट्रैक्टर देना। छोटा सा लाल रंग की ट्रैक्टर, इसको खरीद लूँगा। देखती हूँ कैसा लगता है, पहले चलाकर देखती हूँ कैसे लगता है। वाओ, कितना खूबसूरत लग रहा है। छोटा सा
ट्रैक्टर इसका 100 पहिया है, इसको खरीद लूँगा। पूछती हूँ पहले से दुकानदार बाबू से इसका दाम प्राइस कितना है। दुकानदार बाबू इसका दाम कितना है? 10 रुपया। 10 रुपया। दुकानदार बाबू ने लाल खूबसूरत रंग की ट्रैक्टर की दाम दुकानदार बाबू ने 10 रुपया बताया। दुकानदार बाबू से ये ट्रैक्टर मैंने 10 रुपया से तुम्हारा के लिए खरीद लेता हूँ। वाव वाव। और बहुत यहाँ पर गाड़ी है, डंपर जेसीबी है, बहुत गाड़ी है यहाँ पर है। मैंने अब एक खूबसूरत से एक लाल रंग की जेसीबी खरीद लेता हूँ। देखती हूँ कहाँ है जेसीबी कहाँ है। यहाँ पर एक जेसीबी है, इसका मैंने खरीद लूँगा। देखते हो दुकानदार बाबू ने इसका दाम कितना बताया। दुकानदार बाबू इसका दाम कितना है? 10 रुपया। 10 रुपया। कितना बड़ा जेसीबी है। जेसीबी इसका दाम दुकानदार बाबू ने 10 रुपया बताया। 10 रुपया से तुम्हारे के लिए मैंने ये दाम पर जेसीबी खरीद लेता हूँ। अभी मैंने एक बड़ा ट्रेन खरीद लूँगा, रेलगाड़ी खरीद लूँगा। देखते हो रेलगाड़ी खाए। ओ वाव, यहाँ पर एक बड़ा सा रेलगाड़ी है, इसको चलाकर देखते हुए कैसा लगता है। वाव, बहुत अच्छा लग रहा है। ये ट्रेन चलाने पर और भी खूबसूरत लग रहा है चलाने पर ये ट्रेन। इसका दाम कितना है दुकानदार बाबू से पूछती हूँ। दुकानदार बाबू इसका दाम कितना है? 10 रुपया। 10 रुपया। इतना बड़ा सा ट्रेन का दाम 10 रुपया दुकानदार बाबू ने बताया। इसको जाने से पहले लूँगा। और भी देखते हो क्या क्या यहाँ पर गाड़ी दुकानदार बाबू ने रखा है। ए बास देना दुकानदार बाबू, ए बास देना। हाँ ये बास कितना खूबसूरत है। यहाँ पर लिखा है मुंबई बास। कितना खूबसूरत छोटा सा एक सुंदर बास है। इसको मैंने चलाकर देखती हूँ कैसा लगती है। चलाकर भी देखना पड़ेगा। वाव, छोटा मगर बहुत खूबसूरत लग रहा है इसको चलाने पर, और भी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है चलाने पर। दुकानदार बाबू से पूछती हूँ इसका दाम कितना है। दुकानदार बाबू इसका दाम कितना बताया? 5 रुपया। 5 रुपया। दुकानदार बाबू इसका दाम 5 रुपया बताया। ये 5 रुपया से मैंने तुम्हारे के लिए ये बास खरीद लेता हूँ। और भी खरीद लूँगा। देखते रहो बच्चा, देखो और भी खरीद लूँगा। इस चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो फुल करके देखना। अभी मैंने एक टैंकर खरीद लूँगा, छोटा सा खूबसूरत दिखने वाला एक टैंकर खरीद लूँगा। कहाँ है ये टैंकर? ओ यह है। वाव, कितना खूबसूरत है ऑयल टैंकर। कितना खूबसूरत लग रहा है। ये छोटा सा एक ऑयल टैंकर है। देखते हो इसका दाम दुकानदार बाबू ने कितना बताया। कितने में देता है इसको इसका दाम कितना है? 5 रुपया। 5 रुपया। वाह, दुकानदार बाबू ने 5 रुपया में इतना खूबसूरत छोटा सा एक ऑयल टैंकर दिया है। इसको मैं तो खरीद लूँगा भी, और भी खरीद लूँगा। देखती हूँ इसे खरीद लेकर देखती हूँ और भी टैंकर है कि या नहीं। देखती हूँ। ओ वाव, और भी एक है बड़ा सा। ये बड़ा सा टैंकर है। इसका ऑयल टैंकर बड़ा सा, अगले वाला छोटा था, ये बड़ा ऑयल टैंकर है। देखती हूँ पहले इसको चलाकर देखती हूँ कैसे लगता है ऑयल टैंकर। वाव, चलाने पर भी और भी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। वाव, इसको भी खरीद लूँगा। पहले देखती हूँ दुकानदार बाबू से पूछती हूँ इसका दाम कितना है। दुकानदार बाबू इसका दाम कितना है? 10 रुपया। 10 रुपया। इतना बड़ा सा ऑयल टैंकर 10 रुपया से दुकानदार बाबू बताया। फायर यहाँ पर लिखा है नो फायर। इसका दाम 10 रुपया दुकानदार बाबू ने बताया। इसको 10 रुपये से खरीद लूँगा। लेते हो आज बस अभी इतना ही। आज इतना ही गाड़ी तुम्हारे के लिए खरीद लिया। कल भी लूँगा। कल भी दुकानदार बाबू ने बहुत सारे गाड़ी लेकर आएगा। दुकानदार बाबू से कल भी मैंने कल उड़ाजहाज़, एरोप्लेन, हवाई जहाज़, बड़े बड़े डंपर, काव की कार, छोटे से उड़ाजहाज़ सब कुछ खरीद लूँगा। स्पाइडरमैन भी खरीद लूँगा। इतना ही बस। बाय बाय।
टाटा, देखते रहो बच्चों।